लोग गायब हो जाएंगे जब भी मैं छींक मारूंगी या फिर ब्लिंक करूंगी। वैसे भी लोग मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है, इसीलिए ब्लिंक, क्योंकि ब्लिंक करने से लोग जल्दी गायब होंगे। चलो देखते हैं और कितने लोग बाकी हैं। क्या 20,000? लगता है इस छोटे से शहर में काफी लोग रहते हैं। मुझे जल्दी जल्दी ब्लिंक करना होगा ताकि ये लोग जल्दी से गायब हो जाएं। क्लास, क्या तुम लोगों ने वो रूमर सुना कि लोग गायब हो रहे हैं? सर, ये रूमर फेक भी तो हो सकता है। नहीं, ऐसी बात नहीं है, मेरे खुद घर के सारे लोग गायब हो गए हैं। हाँ, मेरे भी पड़ोस के लोग गायब हो गए। हाँ, मैंने भी सुना है। हाँ, तुमने सही बोला। ओके क्लास, अब एक एक करके सारे लोग बोर्ड के सामने आएंगे और ब्लिंक करेंगे, और जिसके भी ब्लिंक करने से कोई भी गायब होगा हमें पता चल जाएगा कि इन सब के पीछे उसी का हाथ है। हाँ, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है।